तो सच है कि भगवान है मगर फिर भी अनजान है। धरती पे रूप माँ बाप का उस विधाता की। महारानी, अरे ओ महारानी, मरने वाली तो मर गई, अब तू रोती ही रहेगी या घर का कुछ काम काज भी करेगी? चल उठ। हाँ माँ। और हाँ, उनके सामने अपनी मनहूस सूरत मत ले जाना, वरना चोटी पकड़ के झटके मार मार के घर से बाहर निकाल दूंगी, समझी? चल जा। सूरज, कब सुधरेगा ये? हाँ? अरे वाह। हाय दीदी, तुम यही हो? चलो जल्दी करो, कम ऑन, राखी बांधो। जल्दी क्यों? क्या किसी से मिलने जाना? नहीं, किसी से नहीं मिलना है, वो तो वैसे ही जल्दी है। अच्छा दीदी, अब तो जल्दी करो, बहुत देर हो रही है, बांध दो ना। अच्छा। इस अभागन की छाया जिस पर भी पड़ेगी सत्यानाश करेगी उसका। तू खड़ी खड़ी मेरा मुंह क्या देख रही है? जाती है या? माँ! सूरज, मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम्हारी भलाई सोचती हूँ। आज के शुभ दिन अगर ये राखी बांधेगी तो अनर्थ हो जाएगा बेटा। अनर्थ तो तुम कर रही हो माँ, मेरी बहन पर हाथ उठाकर। अरे राखी भाई के लिए एक आशीर्वाद होता है, एक रक्षा कवच होती है माँ। और अगर तुम्हें इस भाई बहन का प्यार मंजूर नहीं है तो तुम जा सकती हो। क्या तुम इस सौतेली बहन के लिए अपनी सगी माँ की बेइज्जती कर रहे हो? ऐसा तुम सोचती हो माँ, मैं नहीं। अगर तुमने पहले से ही लक्ष्मी को अपनी बेटी मान लिया होता तो आज ये सगे और सौतेले का भेद ही खत्म हो जाता। सूरज, बस माँ, तुम जाओ अब। ठीक है, जो तेरे जी में आए वो कर। लो दीदी, राखी बांधो। माँ ठीक कह रही है, मैं अभागन हूँ और फिर राखी बांधने ना बांधने से क्या फर्क पड़ता है? भाई बहन का प्यार तो इन धागों से कहीं ऊंचा है। वाह दीदी वाह, तो आज तुमने मुझे मेरे सौतेले होने का एहसास दिला ही दिया ना। सूरज, फिर कभी ऐसी बात मत कहना। बोलो दीदी, तुम्हें आज क्या दूं? कुछ नहीं, भगवान ने तुम्हें मेरा भाई बनाकर दुनिया की सारी खुशियां दे दी। आज फिर से तुम्हें सैल्यूट करने का दिल करता है। मेरी बहना ये राखी की लाज तेरा भैया निभाएगा। मेरी बहना ये राखी की लाज तेरा भैया निभाएगा। तुझे दिल से कभी ना भुलाएगा। मेरी बहना ये राखी की लाज तेरा भैया निभाएगा। दिन
दिन रात देखे मन एक सपना, जब तेरी बारात आएगी अंगना। दिन रात देखे मन एक सपना, जब तेरी बारात आएगी अंगना। हीरे मोती तुझ पे लुटा के, हीरे मोती तुझ पे लुटा के, चांद तारों से डोली सजाएगा। मेरी बहना ये राखी की लाज तेरा भैया निभाएगा। तुझे दिल से कभी ना भुलाएगा। मेरी बहना ये राखी की लाज तेरा भैया निभाएगा। ओ मेरी बहना ये राखी की लाज तेरा भैया निभाएगा। जैसी बहन हो, भला उसे कुछ हो सकता है? तुम मेरा दिल रखने के लिए झूठ तो नहीं बोल रहे ना भैया? ये कैसी बातें कर रही हो तुम? अरे झूठ तो दिल दुखाने के लिए बोला जाता है ना, दिल रखने के लिए नहीं। और तुम्हें क्या लगता है तुम्हारा ये भाई कभी अपने दीदी का दिल दुखा सकता है? सूरज, दीदी मरा नहीं, जिंदा है। तूने तो कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी थी उसे मारने में। तू तो यही चाहती है ना कि मेरा बेटा मर जाए, मेरी गोद सुनी हो जाए, मैं बे औलाद हो जाऊं? नहीं माँ। क्यों? जवाब दे, बोल। नहीं बोल, जवाब दे। माँ, तुझे अपनी माँ का प्यार नहीं मिला, पैदा होकर अपनी माँ को खा गई। हमारा प्यार तुझसे देखा नहीं जाता। हाँ? चलती है तू? अब हम लोगों को खाने का इरादा है क्या? बोल। आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। माँ नहीं, माँ। आज मैं तुझे जान से मार डालूंगी। तू हम सबको खा जाएगी। निकल यहाँ से। आज तुझे मैं नहीं छोड़ूंगी। निकल यहाँ से। निकल मेरे घर से। इससे पहले कि तू दीमक की तरह मेरे घर को खा जाए, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। निकल यहाँ से। निकल जा मेरे घर से। निकल। निकल जा। न जाने इस मनहूस को मौत कब आएगी और मेरे बेटे का पेट कब छूटेगा।
नहीं, मेरे पास मत आना भैया, मेरे पास मत आना। मैं भागन हूँ, मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो, मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। नहीं भैया, नहीं। माँ! इधर आओ दीदी। माँ! सूरज, मर गया तेरा सूरज। हाँ, मर गया तेरा सूरज माँ। अरे बचपन से लेके आज तक तुमने इस पर इतने जुल्म ढाए, फिर भी तुम्हारा दिल नहीं भरा कि आज तुमने उसकी ये हालत कर दी। और क्या करती? ये डायन तेरी जान ले लेगी, मार डालेगी तुझे। ये मेरी गोद उजाड़ने पर तुली हुई है। मारने पर तो तू तुली है तू। तुमने कभी यशोदा की तरह इसे चाहा नहीं, काका की तरह सिर्फ नफरत की है, नफरत। अरे माँ, जंगली जानवर बच्चों को मुंह से उठाकर भी अपने तौर पर लगने नहीं देता। हाँ, नहीं लगने देते, लेकिन सिर्फ अपने बच्चे को, पराये को नहीं। अपने और पराये का भेद जानवर भी रखते हैं, समझा? इसीलिए तो जमाना सौतेली माँ से डरता है। मगर याद रख, आज की बात अगर तुमने मेरी बहन पे हाथ उठाया तो मैं माँ और बेटे के रिश्ते की सारी सीमाएं तोड़ दूंगा। आने दे तेरे पिताजी को, फिर तुझसे बात करूंगी। ठोक दूंगा इस हवेली को, सूरज, बर्बाद कर दूंगा। सूरज, ये तुम क्या बोल रहा है? बोलूंगा दीदी, बोलूंगा। सूरज, शर्म नहीं आती तुझे? जिस माँ ने तुझे पैदा किया, पाला पोसा, उस माँ से ऐसी बातें? अरे नालायक, माँ क्या होती है ये तू उनसे पूछ जिनकी कोई माँ नहीं है। नहीं दीदी, उन्हें हक है हमें मारने का, हमें सजा देने का, लेकिन हमें उनका अपमान करने का कोई हक नहीं है। वो हमारी माँ है, माँ। सॉरी दीदी, मुझसे तुम्हारी तकलीफ देखी नहीं जाती। शादी तो तुमने पक्की कर दी है, लेकिन उसके खर्च के बारे में भी कुछ सोचा है? मैं तो उस बला पर एक पैसा भी खर्च नहीं करूंगी। पहने हुए कपड़ों में इस चौखट से बाहर नहीं किया तो मेरा नाम भी ममता नहीं। तुम्हारा नाम ममता जरूर है माँ, मगर तुम्हारे अंदर ममता जैसी कोई चीज ही नहीं। सूरज, ये सब तुम्हारे सर चढ़ाने और बेइंतहा लाड प्यार करने का असर है, वरना सेठ धनराज के घर के संस्कार ऐसे नहीं थे। किस संस्कार की बात कर रहे हैं आप सेठ साहब? बेटी को बाप के सामने घूंघट निकालना पड़ता है, क्या इस संस्कार की बात कर रहे हैं आप? सूरज, आपकी गाय जैसी बेटी आपके मुंह से बेटी शब्द सुनने के लिए तरसती रहती है, या इन संस्कारों की बात कर रहे हैं आप? सूरज, अपनी ही बेटी को अभागन और मनुष्य का नाम देकर जिंदगी भर उसे नफरत करते रहे आप, या फिर उन संस्कारों की बात कर रहे हैं आप? सूरज, संस्कारों की दुहाई देने का हक सिर्फ माँ बाप का होता है सेठ साहब, और माँ बाप बनने के लिए सिर्फ औलाद को पैदा कर देना ही काफी नहीं होता। जाते कहां है सेठ साहब? रुकिए, सिर्फ थप्पड़ मार देने से आपकी जिम्मेदारियां खत्म नहीं हो जाती। मैं अपनी बहन की शादी के लिए आपसे चेक साइन कराने लाया हूं। मैंने भीख और खैरात देना बंद कर दिया है। मैं भीख नहीं, अपना हक मांग रहा हूं सेठ साहब, और जिसके ना मिलने की सूरत में मैं आपको कोर्ट में खड़ा कर दूंगा। तू मुझे कोर्ट में खड़ा करेगा? मुझे, सेठ धनराज को? हाँ, सेठ धनराज को। मैं अपनी बहन की खुशी के लिए कुछ भी कर सकता हूं। तुम्हें ठीक है, मैं चेक भी कोर्ट में ही साइन करूंगा। कैसी बातें कर रहे हैं आप? कम से कम अपनी इज्जत का तो ख्याल कीजिए। लोग क्या कहेंगे कि बेटे ने बाप पर मुकदमा कर दिया, और फिर एक चेक ही की तो बात है। साइन कर दीजिए, कम से कम इस बहाने उस मनुष्य से हमारा पीछा तो छूटेगा। ये ले, मगर इतना याद रखना, आज के बाद तुझे मेरी दौलत में से फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। हाँ, थूकता हूं मैं आपकी दौलत पर, थूकता हूं मैं। हाँ सेठ धनराज, थूकता हूं मैं आपकी इस दौलत पर। ठोकर मारता हूं मैं, ठोकर, लात मारता हूं मैं। और अगर आज मेरी बहन की शादी ना होती तो मैं आपके सामने कभी नहीं आता। हाँ सेठ धनराज, नफरत है मुझे आपकी इस दौलत से, नफरत है।
चहकी फूल खिले। आने वाले सब आए हैं, आने वाले सब आए हैं, लेकिन तुम कब आओगे, लेकिन तुम कब आओगे। सावन आया बादल छाए, बुलबुल कहती फूल खिले। सावन आया बादल छाए, बुलबुल चहकी फूल खिले। मेरी ये मैं दिल हार गया, ओ मेरी जिंद मेरी ये मैं दिल हार गया। घर में जो तुम्हारे पहली बार गया, जल्दी आऊंगा मैं लेके डोली और बारात, बना के दुल्हन ले जाऊंगा तुमको अपने साथ। साजन के घर आने का तुम कर लेना इंतजार। सावन आया बादल छाए, बुलबुल चहकी फूल खिले। सावन आया बादल छाए, बुलबुल चहकी फूल खिले। आने वाले सब आए हैं, लेकिन तुम कब आओगे, लेकिन तुम कब आओगे, लेकिन तुम कब आओगे, लेकिन तुम कब आओगे। बाबूजी, बाबूजी, माफी चाहती हूँ जो बिना आपकी मर्जी आपके सामने आई हूँ, मगर विदाई के क्षण ने आपकी अभागन बेटी के पैरों में इतनी ताकत भर दी कि मैं अपने आप को आपके पास आने से रोक न सकी। मेरे पैदा होते ही आपने मेरा मुंह न देखने का जो प्रण लिया था, वो प्रण न टूटे, इसलिए
मैं कभी आपके सामने नहीं आई। आज मैं आपका घर आंगन छोड़कर जा रही हूँ। आपका आशीर्वाद लेने आई हूँ। मगर देखिए, देखिए आज भी मेरे मुंह पर घूंघट है। लेकिन ये कर्मों का कैसा लेख है बाबूजी कि एक बेटी अपने बाप के सामने घूंघट की ओट में खड़ी है। मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए बाबूजी, बस सिर्फ एक बार मुझे बेटी कहकर मेरे सर पर हाथ रखकर मुझे आशीर्वाद दे दीजिए। सिर्फ एक बार बाबूजी, सिर्फ एक बार। फिर अगर आपके जीते जी मैं मर भी जाऊं तो मेरी लाश पर मैके की चुनरी आपकी इच्छा हो तो उड़ाना। तू इस कंगाल करोड़पति से क्या मांग रही है दीदी? अरे इनकी बिलों में तेरे लिबास के लिए चुनरी नहीं, बेटी का बाप के सामने मुंह छुपाने के लिए पर्दे बनते हैं। चलो चलो उठो दीदी, रो मत। अरे सेठ, बेटी की पिदाई के वक्त तो पत्थर भी दिल बन जाते हैं, मगर आपका तो दिल ही पत्थर बन चुका है। लोग तो औरों की बेटी का कन्यादान करके पुण्य कमाते हैं, पर आपके भाग्य में तो अपनी खुद की बेटी का कन्यादान नसीब नहीं। चलो दीदी, आज तक मैंने तुम्हारे भाई होने का फर्ज निभाया है, पर अब बाप होने का फर्ज भी मैं निभाऊंगा। हाँ दीदी, मैं ही तुम्हें विदा करूंगा। चलो।
कर